अरे ये देखो बच्चों, ये तो लड़ाकू विमान है। वाह, ये देखो, ये आर्मी वाला टॉयस है। देखो कितना सुंदर है। चलो ये देखो, यहाँ तो बहुत बड़ा मिट्टी का ढेर हो रहा है और यहाँ से निकलने वाले हैं बहुत सारे खिलौने। चलो उनको जल्दी से एक एक करके निकालते हैं और देखते हैं इसमें से क्या मिलता है। अरे ये देखो, मिट्टी को हटाते ही हमें खिलौने दिखने लगे। वाह, चलो इसे बाहर निकाल कर इसे वॉश करते हैं। ये क्या हो सकता है? चलो चलो इसको बाहर निकालते हैं। वाह, अरे ये क्या हो सकता है? वॉश करते हैं। वाह, ये देखो बच्चों, ये तो रोबोट वाला गाड़ी है। देखो, ये तो बहुत ही सुंदर है, रेड और ब्लू और ब्लैक कलर। चलो चलो जल्दी से और देखते हैं उसमें से क्या निकलता है। अरे ये क्या हो सकता है बच्चों? चलो इसे वॉश करते हैं। वाह, ये देखो, ये तो आर्मी टैंक है और बहुत ही सुंदर है। वाह, चलो इसे यहाँ रख के देखते हैं और हमें क्या मिलता है। चलो जल्दी जल्दी। अरे वाह, ये कौन सा खिलौना है बच्चों? अरे वाह, चलो इसे वॉश करते हैं। अरे बच्चों, वाह, ये तो आर्मी ट्रक है। देखो, आर्मी वाले इसमें बैठ कर जाते हैं और ये कितना सुंदर है। वाह, चलो चलो, लगता है यहाँ तो हमें आर्मी वाले खिलौने मिल रहे हैं। देखो, अरे ये क्या है? अरे बच्चों, ये तो दूरबीन है। देखो, आर्मी वाला दूरबीन। वाह, बहुत ही सुंदर है। चलो और निकालते हैं खिलौने। आप लोग जल्दी से लाइक और सब्सक्राइब कर दो, आपको ऐसे वीडियो मिलते रहेंगे। हो, वाह, ये देखो, ये तो लड़ाकू विमान है। वाह, ये तो बहुत ही सुंदर है। चलो इसे यहाँ रखते हैं और देखते हैं हमें यहाँ से क्या मिलता है। अरे देखो बच्चों, लगता है ये बहुत ही अच्छा खिलौना है। चलो वॉश करके देखते हैं। अरे ये देखो, ये तो तोप वाली ट्रक है। देखो, इसके पीछे मिसाइल है। वाह, चलो चलो इसको देखते हैं। ये तो बहुत ही बड़ा खिलौना है, लेकिन पहले इस वाले को वॉश करके देखते हैं ये क्या है। अरे बच्चों, ये देखो, ये तो आर्मी वालों की नाव है। देखो कितनी सुंदर है। वाह, चलो इसे यहाँ रखते हैं और जल्दी से अब ये बड़ी वाली गाड़ी को वॉश करते हैं। ये क्या हो सकता है बच्चों? अरे वाह, ये तो बहुत ही प्यारा ग्रीन कलर का जेसीबी है। देखो, आज तो मजा आ गया। हमें मिट्टी में से बहुत सारे खिलौने मिले। चलो चलो और देखते हैं क्या मिलता है। अरे ये क्या हो सकता है? इसे तो वॉश करके देखना होगा। अरे ये तो ट्रेन इंजन का डिब्बा है। देखो, वाह, बहुत ही सुंदर। चलो और देखते हैं हमें क्या मिलता है। अरे बच्चों, ये देखो, ये क्या हो सकती है? अरे ये देखो, ये भी आर्मी टैंक गाड़ी है। वाह, देखो, आर्मी वाले सर गाड़ी चला रहे हैं। वाह, चलो और देखते हैं हमें यहाँ से क्या मिलता है। लगता है सारे खिलौने खत्म हो गए। ये देखो, हमें तो सारे खिलौने मिल गए। आज तो बहुत मजा आया। वाह, चलो बच्चों, बाय।